क्या आप बच्चे की खांसी रोकने के लिए सिरप दे रहे हैं या फिर उन्हें कोडीन देकर सुला रहे हैं? आयुर्वेदा में इसे पर्णायावनी यानी पत्ता अजवैन कहा गया है। मॉडर्न साइंस अब इसे मेक्सिकन मिंट यानी लेक्टैंथ्रस एम्बोइनिकस कहकर इसकी पावर मान रही है। जर्नल ऑफ एथनोफार्माकोलॉजी कंफर्म करती है कि ये एक स्ट्रॉन्ग ब्रोंकोडिलेटर है। ये लंग्स की नालियों को खोलता है और फेल्गम निकालता है बिना किसी ड्राउजीनेस या फिर साइड इफेक्ट के। एलोपैथी सिरप्स ऑफन बैन हो रहे हैं सेफ्टी इश्यूज की वजह से, जबकि आयुर्वेदा के पास सेफ क्योर पहले से था। सो स्टॉप द केमिकल्स। अब इसे यूज कैसे करें, रेसिपी डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाकर देखिए एंड डू सब्सक्राइब।